अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद जुनैद और आप लोग देख रहे हैं बर्ड स्टेशन। आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है वो एग फोस्टरिंग के ऊपर है। आज मैं आपको एग फोस्टरिंग के बारे में बताऊंगा। तो जो भाई अच्छा प्रॉफिट अगर कमाना चाहते हैं तो वो उस वीडियो को लाजमी एंड तक देखें। और लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और क्लिक कर लें बेल आइकन पे, ताकि आप लोगों को मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि एग फोस्टरिंग कहते किसे हैं। मिसाल के तौर पर ये जो मेरा पेड़ है, अगर इसने अंडे दिए हुए हैं तो अगर इसके मैं अंडे उठा के इस पेड़ के नीचे रख दूंगा तो उसको एग फोस्टरिंग कहते हैं। तो अब बात करते हैं कि एग फोस्टरिंग का फ़ायदा क्या है। ये ऊपर देख सकते हैं, ये मेरा होगो का पेड़ है। अगर इसने अंडे वगैरह दिए हुए हैं तो अगर मैं इसके अंडे उठा के इस पेड़ के नीचे रख दूंगा तो उसका मुझे ये फ़ायदा होगा कि ये जो बजरी का मेरा पेड़ है उसके बच्चे पालता रहेगा। और मेरा जो होगो का पेड़ है वो काफ़ी एक्सपेंसिव है, तो वो दोबारा ब्रीड पे आ जाएगा, यानी कि वो दोबारा अंडे दे देगा। और इससे ये होगा कि वो होगो भी अंडों पे बैठे रहेंगे और नीचे जो बजरी के पेड़ है वो इनके जो ना बच्चे भी पालता रहेगा। इस तरह आप जो लोग जो ना सीज़न में अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। अब जिन लोगों के बड़े बड़े शेड थे और जब होगो मार्केट में आम नहीं था तो उन लोगों ने ऐसा ही किया था कि वो अपने जो होगो के कुछ तेल लेकर उन्होंने लगाए। जब उन्होंने ब्रीड के अंडे वगैरह दिए तो उन्होंने उसके अंडे उठा के दूसरे आम बजरी पेड़ के नीचे रख के उनके बच्चे पलवाए। इस तरह उन्होंने होगो से एक सीज़न में अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया। तो आप लोग भी अगर चाहते हैं कि अगर अच्छा प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो आप जो आपके एक्सपेंसिव बर्ड्स हैं जैसे एग्जीबिशन हो गए, होगोरम हो गए, इसके अलावा और भी काफ़ी वैरायटी हैं, तो आप उनके एग्स उठा के आम बजरी के नीचे रख के तो उनसे बच्चे पलवा सकते हैं। तो इससे आप लोग अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। इसी तरह अगर आप किसी पेड़ के बच्चे किसी के नीचे फोस्टर करना चाहते हैं तो आप उनके बच्चों को भी दूसरे पेड़ के नीचे फोस्टर कर सकते हैं। लेकिन शर्त ये है कि दूसरे पेड़ के बच्चे भी सेम एज के हों, और जिस बात के आपने बच्चे जो फोस्टर करने हैं उनके बच्चे भी सेम एज के हों, तो तभी आप उन बच्चों को उस पेड़ के नीचे फोस्टर करें। लेकिन मोस्टली ज़्यादा छोटे बच्चों को आप फोस्टर कर सकते हैं। बड़े चिक्स को नहीं, जिनके वो पिन वगैरह निकल आए हो, यानी कि पन वगैरह निकलना शुरू हो गए हैं, ऐसे के बच्चों को बिल्कुल आप जो ना फोस्टर मत करें। ना एग फोस्टर करता रहता हूँ। तो इस दफ़ा चलो मैं जिन पेड़ के नीचे एग फोस्टर किए थे, चलो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये मेरा जो पेड़ है इसके कुछ एग्स मैंने इस पेड़ के नीचे मैंने रख दिए थे, ठीक है। तो इसने जो बच्चे इसने सेल्फ कर लिए हैं। तो आज एक बच्चा जो ना ये बॉक्स से बाहर आ गया। आज इसका फर्स्ट डे है। ये अंडर का बच्चा आप देख सकते हैं, माशाल्लाह इसका बहुत अच्छा ज़बरदस्त साइड बेहतरीन इन्होंने इस बच्चे को पाला है। तो इंशाल्लाह जैसे ही सेल्फ हो जाएगा तो इसको मैं सेपरेट अलग केज में डाल दूंगा। इसके अलावा दो और बच्चे भी थे, वो मैंने सेपरेट अलग केज में डाल दिए, वो सेल्फ हो गए। इसके अलावा ये मेरा एक पेड़ है, इस दफ़ा इसने 8 से 9 अंडे दे दिए थे, तो कुछ में से बच्चे निकल आए थे। ये देख सकते हैं माशाल्लाह 5 बच्चे हैं और एक अंडा अभी भी पड़ा हुआ है। इसके कुछ एग्स मैंने उठा के ना तो जो है फर्टाइल थे तो मैंने वो इस पेड़ के नीचे रख दिए। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं एक बच्चा इसने भी निकाल लिया। इसने फर्स्ट ब्रीड थी इस पेड़ की, तो इसके जो एग्स थे ना वो अनफर्टाइल हो गए, वो फर्टाइल नहीं हुए। आप लोगों को पता है कि फर्स्ट ब्रीड में ऐसा अमूमन हो जाता है। तो मैंने क्या किया, वो इनके जो एग्स थे वो मैंने बाहर निकाल के फेंक दिए। तो मैंने 3 अंडे इस पेड़ के लिए जो अभी मैंने आपको दिखाया था इससे पहले, और एक अंडा मैंने दूसरी फीमेल का लिया था। तो टोटल मैंने 4 अंडे रखे थे इसके नीचे, उसमें से एक बच्चा निकल आया, तो आप देख सकते हैं। तो माशाल्लाह काफ़ी बड़ा हो गया अब तो। और 3 अंडे जो ना वो भी बाकी के फर्टाइल है, उम्मीद है उनमें से 1-2 दिन में बच्चे निकल आएंगे। इसके अलावा अक्सर लोगों से बर्ड्स जो ना दाना पानी डालते वक्त उड़ जाते हैं। तो ऐसे बर्ड्स के अक्सर लोग एग्स दिए हुए होते हैं, तो अक्सर लोग परेशान होते हैं, भाई हमारे बर्ड्स में एग्स दिए हुए हैं, एग्स फर्टाइल भी हैं और उनमें से कुछ ही दिन में बच्चे भी निकल आएंगे, तो हम क्या करें, मेल फीमेल उड़ गए हैं। तो ऐसे लोगों को मैं यही मशवरा दूंगा कि आप ऐसे बर्ड्स के एग्स उठा कर किसी और पेड़ के नीचे एग फोस्टरिंग कर देंगे तो इंशाल्लाह वो उनके बच्चे पाल लेंगे। इसके अलावा आपका कोई बर्ड्स बीमार हो जाए या आपका कोई बर्ड्स मर जाए तो उस सूरत में भी आप उस बर्ड्स के एग्स उठा कर किसी और पेड़ के नीचे एग फोस्टरिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आपका कोई ऐसा पेड़ जो बच्चे तो निकालता हो लेकिन बच्चों को अच्छी तरीके से पालता ना हो, तो आप ऐसे बर्ड्स के भी बच्चे उठा के या उसके एग्स उठा कर किसी और पेड़ के नीचे फोस्टरिंग करके उनसे बच्चे पलवा सकते हैं। तो मैं जिन लोगों के भी बड़े बड़े शेड में गया हूँ तो उनको मैं जाकर मैंने यही देखा है कि उन्होंने फोस्टरिंग के लिए बजरी के आम पेड़ रखे हुए हैं जो सिंपल बजरी होते हैं, क्योंकि ये बच्चों को बड़ी खूबसूरती से पालते हैं। और मैंने यहाँ तक देखा है कि वो लव बर्ड के बच्चों को भी बजरी के नीचे से पलवा लेते हैं। तो आप लोगों को मैं यही मशवरा दूंगा कि जब भी आप अपने
ब्रीड ले रहे हों और आपके पास एक्सपेंसिव बर्ड्स हों, तो आप अपने जो ना बर्ड शेड वगैरह में तो लाजमी तौर पर 3-4 जोड़े बजरी के लाजमी रखें, उनको एक फोस्टरिंग के तौर पर रखें, उनसे दूसरों के बच्चे पलवाएं। तो इस तरह इस सीज़न में आप जो ना डबल कमाई कर सकते हैं। और इसके अलावा आपका कोई ऐसा पेड़ जिसके एग ख़राब हो जाएं या डेड इन शेल हो जाएं, तो आप उनके अंडे उठा के फेंक दें और उनके नीचे किसी और बर्ड के फर्टाइल एग्स रखें, उनसे आप बच्चे पलवा सकते हैं। और इसके अलावा आपका कोई ऐसा पेड़ जिसके एग्स फर्टाइल ना होते हों, तो आप उसके नीचे भी एक फोस्टरिंग करके उनसे बच्चे दूसरों के पलवा सकते हैं। तो इस तरह आप सीज़न में डबल कमाई कर सकते हैं। अक्सर लोग जो ना अपने शेड में यही करते हैं जो मैंने आपको तरीका बताया है, तो आप लोग इसी तरह करके आप इस सीज़न में डबल कमाई कर सकते हैं। आप अपने एक्सपेंसिव बर्ड्स के जो एग्स हैं वो आम बजरी के नीचे रख के उनसे बच्चे पलवाया करें। इस तरह आपकी सीज़न में कमाई डबल हो जाएगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर आप लोगों ने ज़रूर करना है और मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप लोग देखते रहिए बर्ड्स स्टेशन।